बिल्ली को कभी लात या लाठी से मत मारिए, क्योंकि यह वही जानवर है जिसे हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्यार से सहलाया और अपनी गोद में बिठाया। यह खास जानवर गिलाफ काबा पर सोता है और नमाजियों के बीच से गुजरने पर भी कोई उसे नहीं हटाता। बिल्ली के लिए मक्का मुकर्रमा में पानी पीने की विशेष व्यवस्था की गई है। हदीस में इसका जिक्र इस तरह आता है कि एक औरत ने एक बिल्ली को बांध कर रखा, न उसे खाने दिया और न ही छोड़कर आजाद किया। जब वह भूख से मर गई तो उस औरत को जहन्नुम में डाल दिया गया। बिल्ली को उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा अपने हाथों से खाना खिलाया